नमस्कार दोस्तों, राजस्थान मौसम की ताज़ा खबरों में आपका हार्दिक स्वागत है। राजस्थान से मानसून बारिश को लेकर ताज़ा अपडेट। 2 दिन बाद यानी 17, 18, 19 सितंबर को बारिश की संभावना। 17 से 8 जिलों में तेज़ बारिश का अलर्ट। जोधपुर, कोटा, उदयपुर, जयपुर में बढ़ी गर्मी। अब तक 61% ज़्यादा बरसात हो चुकी है। और इसी के साथ आगे का मौसम कैसा रहेगा, कौन कौन से ज़िलों में बारिश की संभावना है और कौन कौन से ज़िलों में मौसम साफ रहेगा, संपूर्ण जानकारी देंगे विस्तार से। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मौसम विभाग ने राजस्थान में 2 दिन बाद बारिश का येलो अलर्ट जारी करते हुए चेतावनी जारी कर दी है। और इसी के साथ मौसम विभाग जयपुर के मुताबिक राजस्थान में अब रिकॉर्ड तोड़ बारिश के बाद भी उमस खत्म नहीं हुई। बारिश का दौर थमने के बाद भी शहरों में निकली धूप में दिन में गर्मी के साथ उमस बढ़ा दी। जयपुर, जोधपुर, कोटा, बीकानेर, अजमेर समेत तमाम शहरों में शनिवार को दिन में धूप भी निकली। सबसे ज़्यादा गर्मी गंगानगर जिले में रही, जहां दिन का अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज किया गया। और इसी के साथ मौसम विभाग के अनुसार कल दिन भर आसमान में हल्के बादल रहे और हल्की धूप रही। गर्मी के साथ दिन में उमस रहने से लोगों को परेशानी रही। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान में 16 सितंबर तक मौसम शुष्क बना रहने की संभावना है। राजस्थान में आज से 16 सितंबर तक बारिश का दौर धीमा रहने की संभावना है। इक्के दुक्के स्थानों पर हल्के बादलों के साथ हल्की बूंदाबांदी 1-2 स्थानों पर भी हो सकती है। और मौसम विभाग ने इसे देखते हुए पूरे राजस्थान के लिए कोई भी अलर्ट जारी नहीं किया है। वहीं 17 सितंबर से बारिश की गतिविधियों में हल्की बढ़ोतरी होने की संभावना जताई है। और मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि 17 सितंबर को धौलपुर, झालावाड़, भरतपुर, बारान, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, सवाई माधोपुर, करौली इन जिलों में हल्के बादल छा सकते हैं और कुछ स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी और कुछ स्थानों पर मध्यम तो कुछ पर तेज़ बारिश का दौर शुरू होने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक 17, 18, 19 सितंबर तक कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश का दौर चलने की संभावना है। और इसी के साथ 18 और 19 सितंबर को अलवर, बारान, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, दौसा, झालावाड़, करौली, धौलपुर, कोटा, सवाई माधोपुर और प्रतापगढ़ इन जिलों में भी आसमान में बादल छा सकते हैं और कुछ स्थानों पर हल्की से तेज़ बारिश हो सकती है। और इसी के साथ आइए अब जानते हैं पिछले 24 घंटों के दौरान राजस्थान में मौसम का हाल कैसा रहा। राजस्थान में लगभग सभी जगह मौसम साफ रहा। केवल प्रतापगढ़ जिले के पीपलू खूंट एरिया में स्थानीय स्तर पर बादल बनने के बीच हल्की बारिश हुई और शेष राजस्थान में आसमान में हल्के बादल रहे और धूप निकली। और इसी के साथ अलवर, पिलानी, गंगानगर, चूरू, बाड़मेर, करौली, जैसलमेर, फतेहपुर, हनुमानगढ़ के अलावा अन्य कई जिलों में कल दिन का अधिकतम तापमान 33 डिग्री से लेकर 36 डिग्री के बीच दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान में 16 सितंबर तक मौसम साफ और शुष्क रहेगा। 17 सितंबर से एक बार फिर बारिश का दौर शुरू होने की संभावना है और कुछ राजस्थान के ज़िलों में
हल्की से तेज बारिश का दौर 19 और 20 सितंबर तक रहने की संभावना है। और इसी के साथ यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।